था अपने प्राइवेट जेट में बैठने का, और जैसे ही मैंने सिक्योरिटी से चेक इन किया 5 लोग मुझे लेने आए। जैसे ही मैं सिक्योरिटी से निकला, सबसे पहले मैंने अपनी आंखों के सामने एक BMW गाड़ी देखी जो हमारा वेट कर रही थी प्राइवेट जेट में छोड़ने के लिए। ओह माय गॉड। तो गाइस, इस एयरपोर्ट पे सिर्फ प्राइवेट जेट से, होली शिट, ओह माय गॉड, लग रहा है मैं अलग की दुनिया में आ चुका हूँ। थैंक यू सो मच।